स्माइल हेलो फ्रेंड्स, मैं अंतरा चौधरी सुजोग थेरेपिस्ट आज आपके सामने साधारण सर्दी खांसी का सुजोग ट्रीटमेंट लेकर उपस्थित हुई हूँ। सर्दी की शुरुआत होते ही आप सबसे पहले एक येलो कलर का स्केच पेन लें और उससे अपने हाथ के मिडिल फिंगर के सेंटर से आप एक इस तरह से लाइन खींच लें। सीधी एक लाइन खींच लें। जब आप ऐसा करते हैं तो फिर आप विंड एनर्जी को रोक लेते हैं। हमारे शरीर में किसी भी बीमारी की शुरुआत विंड एनर्जी होती है, चाहे वो सर्दी हो, सरदर्द हो, बुखार हो, लूज मोशन हो, वॉमिटिंग हो। अगर किसी भी समय में आपकी कोई भी आपको लगे कि बीमारी जस्ट शुरू हुई है, आप येलो कलर से उस बीमारी को वहीं पर रोक सकते हैं। लेकिन कई बार हमारी बीमारी की एनर्जी ज़्यादा बिगड़ जाती है और जिसकी वजह से हमारे इस येलो लाइन से भी अगर काम ना चले तो हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा हमारे हाथ का ये जो थंब का जो ये टॉप फैलेंज है, इसका ये सेंटर पॉइंट। ये सेंटर पॉइंट नोज का पॉइंट है और सर्दी में क्या होती है, रनिंग नोज शुरू हो जाती है। तो ऐसा होते ही आप क्या करेंगे, अपने इस जिमी आपके पास हो तो ठीक है, अगर नहीं है तो आप किसी नुकीले चीज से, लेकिन उसका एज जो है वो बहुत शार्प ना हो, उससे आप एंटी क्लॉकवाइज अपने इस पॉइंट को इस आप एंटी क्लॉकवाइज 50 टाइम्स आप घुमाएंगे। 1 2 3 इस तरह से आप 50 टाइम्स इसको, जैसे आप नल बंद कर रहे हो उस तरह से आप इसको बंद करेंगे। ऐसा होते ही आपका रनिंग नोज कंट्रोल में आने लगेगा। आप उसको बंद करने के बाद आप उसके ऊपर एक रेड डॉट डाल दें और रेड डॉट डालने के बाद आप उसके ऊपर एक टेप में इस तरह से ब्लैक पेपर हेल्दी सा सीड लेकर उसके ऊपर लगा दें। ऐसा करते ही आपका रनिंग नोज बंद हो जाएगा। रनिंग नोज तो बंद हो गया, लेकिन ऐसा हो सकता है कि इसके बाद आपको ब्लॉक नोज की वजह से नींद ना आए। होने से आपको करना क्या है, आपको सिर्फ एक ब्राउन कलर का स्केच पेन लेना है और इस रेड पॉइंट डॉट के ऊपर इस एक ब्राउन डॉट कर बना देना है, उसी के ऊपर टिक ब्राउन डॉट बना देना है। ब्राउन कलर करने से हम उसे ड्राइनेस एनर्जी दे रहे हैं, जिसकी वजह से वो जो नोज ब्लॉक जो है वो खुल जाएगा। और इसके बाद फिर से आप उस टेप को जो आपने इस समय लगाया हुआ था उसी टेप को दोबारा उसके ऊपर लगा दें। ऐसा करने से आपका जुकाम वहीं पे बंद हो जाएगा। जुकाम लगते ही हमारा थ्रोट में भी हमें प्रॉब्लम होने लगती है, वो उसमें भी खिचखिच शुरू हो जाती है, दर्द शुरू हो जाता है। इसलिए आपको सर्दी में थ्रोट पॉइंट को भी लेना ज़रूरी है। और थ्रोट में हमारा विशुद्धा चक्र होता है। तो फिर आप क्या करेंगे, यहाँ पर एक बिंदी बना देंगे, बड़ी सी बिंदी जैसे एक रेड कलर कर देंगे। ऐसे में आप इस विशुद्धा चक्र की एनर्जी को बढ़ा रहे हो, जो हीट एनर्जी होती है जिसका कलर रेड होता है। जब आप ऐसा कर रहे हो तो आप इस सिस्टम को, सर्दी को तो रोक ही रहे हो, अपने पूरे बॉडी की एनर्जी, हीट एनर्जी को बढ़ा रहे हो, जिसकी वजह से आपकी जो कोल्डनेस एनर्जी है वो रुक जाएगी और थ्रोट में जो पेन हो रहा है वो भी कम हो जाएगा, वो भी बंद हो जाएगा और आपके पूरे शरीर में गर्माहट आ जाएगी, जिसके कारण से आपका कोल्ड ठीक हो जाएगा। ऐसा करने के बाद आप एक थोड़ी चौड़ी टेप पर आप ब्लैक पेपर ले लें और उसका एक बंच आप इस विशुद्धा चक्र या अपने थ्रोट पॉइंट के ऊपर लगा लें। यह ट्रीटमेंट आप थ्रोट में होने वाली किसी भी प्रॉब्लम के लिए कर सकते हैं, जैसे सूखी खांसी या नॉर्मल बलगम वाली खांसी या फिर थायराइड प्रॉब्लम। हर चीज के लिए, थ्रोट में होने वाली किसी भी प्रॉब्लम के लिए आप इस तरह से रेड कलर करके इसके ऊपर काली मिर्च लगा सकते हैं। अगर आपका सोर थ्रोट ज्यादा बढ़ गया हो, आपको पेन हो रहा है, इन्फेक्शन हो गया है गले में, तो फिर आप पहले दिन तो आप रेड कलर से कोशिश करें जब आपको थोड़ा सा दर्द हो रहा हो। लेकिन अगर उससे भी दर्द ना रुके या फिर इन्फेक्शन बढ़ा हुआ लगे, रेड कलर आपको दिखे, फिर आप क्या करेंगे, आप इस जगह पे रेड ना करके अगले दिन वहां पर आप ब्राउन कलर कर कर आप उसके ऊपर ये सीड लगाएंगे या ब्लैक कलर करके उसके ऊपर सीड लगाएंगे। तो फिर वो इन्फेक्शन आपका, थ्रोट इन्फेक्शन आपका ठीक हो जाएगा। लेकिन थायराइड के लिए आपको हमेशा रेड कलर करके ही सीड लगानी है। इसके बाद आता है हमारा लंग का पॉइंट। जब भी जुकाम होती है तो हमें ये सारे पॉइंट को ट्रीट करना है, नोज, थ्रोट एंड लंग। लंग में हमें हमारा इस साइड को एक लोब होता है, दूसरा साइड इधर एक लोब होता है। तो फिर हम क्या करेंगे, हम स्केच पेन से लंग के दोनों लोब को रेड कलर दे देंगे, गर्माहट दे देंगे
और उसके ऊपर हम मेथी का दाना या ब्लैक पेपर दे देंगे, पूरी तरह से भर देंगे, पूरा रेड कलर कर देंगे और हम उसके ऊपर मेथी का दाना या ब्लैक पेपर दे देंगे। और इसके यहाँ पर जो हमारा ऊंचा हुआ जगह है वहाँ से शुरू होता है और इस जगह पे हमारा हार्ट भी है, तो हम हार्ट को भी रेड कलर कर देंगे, तो ये भी गर्माहट देगी और हमारा जुकाम कंट्रोल में आ जाएगा। हार्ट को भी हम हीट दे देंगे और इसके ऊपर हम लोग मेथी सीड या ब्लैक पेपर लगा देंगे। सर्दी में एक और ट्रीटमेंट बहुत अच्छा काम करता है, वो है ये गार्लिक, लहसुन। इस गार्लिक के को क्लोव को आप बिल्कुल बीच में से 2 टुकड़ा करेंगे और आप इसको टेप में लेकर इस तरह से इसका जो कटा हुआ हिस्सा है वो आपकी स्किन को टच करना चाहिए और जो इसका स्किन वाला पार्ट है, इसका छिलके वाले पार्ट है, वो आपके टेप में लगे और फिर आप इसको एक लंग पर आधा टुकड़ा और दूसरे लंग के लोब पे आधा टुकड़ा आप इसका लगा दें। ऐसा करने से भी आपका जुकाम बहुत जल्दी कंट्रोल में आ जाएगा। और यही गार्लिक आप इसी गार्लिक को आप अगर अपने इस हार्ट पॉइंट पे लगा दें तो फिर वो कोलेस्ट्रॉल के लिए भी बहुत अच्छा है। हार्ट का पॉइंट पे अगर आप ग्रीन कलर करके इस गार्लिक के टुकड़े को लगा देते हैं तो आपका ब्लड कोलेस्ट्रॉल कम हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपका जुकाम को आप कंट्रोल में कर सकते हैं। इधर लंग पे या इधर मेथी लगाए, लंग और हार्ट पे मेथी लगाए या फिर आप ब्लैक पेपर लगाए या फिर इस तरह से आप गार्लिक के पीसेस को लगा सकते हैं। अब आती है कि हम जुकाम या फिर इस तरह की एलर्जी या फिर वायरल ये सबको कैसे रोक सकते हैं, प्रिवेंशन। तो क्या होता है कि कई बार लोग ऐसे करते हैं, मॉर्निंग वॉक पे जा नहीं सकते हैं, जैसे ही वो बाहर निकलते हैं उनको जुकाम शुरू हो जाती है, एलर्जी होती है या फिर उनको ठंड लग जाती है या फिर कहीं पे आपको ऐसी जगह पे जाना है जहाँ पर कोई वायरल इन्फेक्शन का फीवर का पेशेंट है या जुकाम का पेशेंट है या फिर बच्चों को आप स्कूल भेज रहे हो ऐसे समय में जिस समय में बहुत सर्दी जुकाम का खतरा है, तो फिर आप ऐसे में क्या कर सकते हो कि आप उसके नोज पॉइंट पे और उसके टॉन्सिल पॉइंट पे, मैं अभी टॉन्सिल पॉइंट आपको बताती हूँ। ये जो हमारा लाइन है इसके इस साइड पे और इस साइड पे 2 पॉइंट होते हैं जो टॉन्सिल के पॉइंट होते हैं। तो नोज पॉइंट को और एक बिंदी नोज पॉइंट पे, एक बिंदी टॉन्सिल पॉइंट, दोनों टॉन्सिल पॉइंट पे एक एक बिंदी और इस थ्रोट पॉइंट को और इस लंग पॉइंट को और इस हार्ट पॉइंट को अगर आप इस पे कलर करके बच्चों को स्कूल भेज दें या फिर मॉर्निंग वॉक करते समय आप भी इसको लगाकर चले जाए तो भी आपको जल्दी से कोल्ड नहीं लगेगा। अगर आप इसके ऊपर एक एक ब्लैक पेपर, यहाँ एक और यहाँ एक बंच ब्लैक पेपर इतना लगा के जा सकते हैं तो फिर वो और बेटर है। तो इस तरह से हम लोग प्रिवेंशन ले सकते हैं एलर्जी के लिए और वायरल फीवर से और ठंड ना लगे इससे। ये हमारा प्रिवेंटिव मेजर्स हुआ। तो ये हो गया साधारण सर्दी खांसी की ट्रीटमेंट। सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, ये सारे के लिए मैं एक और वीडियो बनाऊंगी। साइनस के लिए एक और वीडियो होगा, अस्थमा के लिए एक और वीडियो होगा। थैंक यू, धन्यवाद।